सब्सक्राइब कीजिए सिटी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट न्यूज़ वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। समस्तीपुर में एक बार फिर आग का कहर देखने को मिला है। मामला पूर्व मध्य रेलवे के सोनेलाल ढाला स्थित स्क्रैप डिपो का है, जहां अचानक डिपो परिसर में रखे स्क्रैप में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। मौके पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पहुंचकर आग पर काबू पाने में लगी हुई है। सूचना मिलने पर रेल अधिकारी और आरपीएफ की टीम भी मौके पर पहुंच गई है। आग लगने की वजह क्या है, फिलहाल यह स्पष्ट नहीं हो पाया है।